मित्रों, हम सब जानते हैं कि हमारे समाज में जो दिव्यांग होते हैं उनको हम डिफरेंटली एबल्ड कहते हैं। पहले हम विकलांग कहते थे, लेकिन अब उन्हें हम दिव्यांग कहते हैं। हम जानते हैं कि उनके अंदर कुछ इंद्रियां अगर असामान्य होती हैं तो बहुत कुछ उनको ईश्वर कहीं और उसकी पूर्ति करते हैं। गोस्वामी तुलसीदास ने बहुत पहले इन्हीं दिव्यांगों के बारे में शायद लिखा था कि बिनु पग चलहीं सुनहीं बिनु काना, बिनु कर कर्म करहीं विधि नाना, आनन रहित सकल रस भोगी, बिनु वाणी वक्ता बढ़ जोगी। ये दिव्यांग जो डिफरेंटली एबल्ड होते हैं मित्रों, उसमें विशेष रूप से जो अंधता के शिकार होते हैं, क्या आप जानते हैं कि वो सब कलर फ्रीक्वेंसी से देखते और खुद को आइडेंटिफाई करते हैं? और ये बहुत कठिन साइंस है, बहुत कठिन विषय है। कलर ऑफ ब्लाइंडनेस जो है, मिड ब्रेन एक्टिवेशन जिसे हम कहते हैं, उस विषय में काम कर रहे हैं जीत त्रिवेदी, जो भावनगर गुजरात से इस कॉन्क्लेव के लिए चलकर लखनऊ तक आए हैं अपने पिता विपुल त्रिवेदी के साथ। मैं आपसे अनुरोध करूंगा, जितने लोग भी सभागार में उपस्थित हैं, जीत जो कार्य कर रहे हैं और जिन लोगों के लिए कार्य कर रहे हैं, उस पर जोरदार तालियों के साथ आपको जीत का स्वागत करना चाहिए। ये क्वालिफाइड इंजीनियर हैं बाय प्रोफेशन और माइंड ट्रेनर हैं। जीत त्रिवेदी, कृपया आप मंच पर विराजमान हों, आप बैठें और इस ये जो सेशन है जिसमें प्रणव जीत के साथ बात करेंगे, उस सेशन का विषय हमने रखा है नवोन्मेषी भारत, अंधता का निदान। जीत त्रिवेदी के साथ प्रणव प्रखर, नवोन्मेषी भारत, अंधता का निदान। अंधता का निदान इसलिए पॉसिबल हो पाएगा आदरणीय, बिकॉज रिसर्च इज गोइंग ऑन हाउ ब्लाइंड पीपल आर रेस्पॉन्डिंग एंड व्हाट दे नीड, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। He has been working very tirelessly with Blind Association of Delhi and all the places. He has got opportunity to go to very, very many country. Lekin inki bhi darya dili dekhiye ki ye Hindustan mein kaam karna chahte hain. Ye problem jo blindness, blind logo ke saath jo issue hai ki wo blind people kaise perceive karte hain, blind people kaise sochte hain, unki technology ko kaise improve kiya jaye. क्रूड भाषा में हम कहते हैं कि ही इज द गिनी पिग, ही इज द आइडिया, हु इज द पर्सन हु इज गिविंग द आइडिया अबाउट हाउ ब्रेल में कैसे यूज हो रहा है, ब्लाइंड पीपल कैसे अपने आप को एक्टिवेट करते हैं, उनकी क्या वेदनाएं हैं, उनकी क्या संवेदनाएं हैं। आई एम सो प्राउड आई हैव मेट दिस जेंटलमैन एट ऑलमोस्ट 5-6 ईयर्स बैक, द वे ही हैज ग्रोन फ्रॉम अ बॉय टू अ मैन, एंड हियर वी हैव अ मैन, अ इंजीनियर बाय प्रोफेशन, एंड हिज फादर हैज बीन अ फ्रेंड ऑफ माइंड फॉर मेनी ईयर्स। Please take on, Jeet, floor is all yours. Thank you so much, Vision TV World, for inviting me in this conclave. And I must say that it's a proud moment to represent India at different level. And since very young age, I'm into mind training. At the age of 13, I got to know that what is the power of mind, how we can apply in many ways. Then it started with a 2 days training, in which after the 2 day training I could sense the object with closed eyes. It was very new to me before 10 years back. So that we have a vision for eyes, right? So if we close eyes, it's literally impossible to see something or even identify basic colors. But after the practice and meditation I could recognize the colors. Then the journey started, and I must say my father was there by beside me to help me, to practice me regularly. And from that, as he introduced me from boy to man journey, right now I must say that I'm really happy that my practice and dedication helped me to get world records. And currently I'm holding not one, not a two, but I'm currently holding 8 world records on my name. Thank you so much. So I must give you a basic brief about my world record activities. So I have been into Khardungla, that is world's highest motorable road, at the age at the height of 18,003 feet. So I blindfolded myself. I closed my eyes, I applied cotton, then the aluminum plate, then the thick black cloth, and wore a helmet on it, and I drove gearless vehicle from Leh to Khardungla for almost 39 kilometers. And that was my first world record. Thank you so much.
all of my world records are into blindfold category. Means I can do almost anything and everything being blindfold. यानी कि मैं आंख बंद करके जो भी आप ओपन आई कर सकते हो वो कर सकता हो, जैसे कि सुई में धागा डालना या फिर चलना, बुक रीडिंग करना या फिर गाड़ी चलाना, स्केटिंग करना, तो मेरे वैसे अलग अलग रिकॉर्ड्स है. सो मैं अभी दो मोटिव से जुड़ा हूँ. एक तो एडुकेशन में मैं कैसे हेल्प कर सकता हूँ, तो मैं बहुत सारी स्कूल से कनेक्ट हूँ और जैसे ही अभी चल रहा है आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है, 75th ईयर्स ऑफ सेलिब्रेशन चल रहा है, तो सबके पास जो भी कुछ ना कुछ यूनिकनेस है वो डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो मेरे पास नॉलेज है, तो मैंने वैसी स्कूल्स पकड़ी, गवर्नमेंट स्कूल्स, वो भी कॉरपोरेशन स्कूल्स जहाँ पर बहुत ही कम कोई भी स्पीकर्स या टैलेंटेड पर्सन आते हैं. तो मैंने 75 स्कूल्स डिसाइड की और मैंने 16,000 स्टूडेंट्स को मैंने ट्रेन किया माइंड पावर के बारे में. आजकल पोस्ट कोविड मैथ्स का प्रॉब्लम बहुत बढ़ गया है कि मैथ्स बच्चों को मैथ्स का प्रॉब्लम हो रहा है, तो मैथ्स के ब्रीफ किया. फिर याद शक्ति यानी कि मेमोरी के बारे में मैंने समझाया कि 16,000 स्टूडेंट्स मैंने जो 75 स्कूल से कवर किए, इतना कॉन्फिडेंस हूँ कि आप उसमें से कोई भी बच्चे को उठा दो और उनको 50 वर्ड दे दो तो वो बच्चा, कोई भी बच्चा आप सिलेक्ट कर दो, वो विद इन 5 मिनट्स मेमोराइज कर लेगा. तो मैंने वो रूट कॉज पे मैंने एजुकेशन में काम किया और 75 स्कूल्स कवर अप की. और अब धीरे धीरे एक मैंने एक पापा के साथ एक मोटिव लिया, स्टार्ट किया कि ब्लाइंड पीपल को कैसे मैं हेल्प कर सकता हूँ. तो तभी मुलाकात हुई थी प्रणब जी की. तो मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, मैं थोड़ा डेमोस्ट्रेशन दिखाऊँगा कि विच यू आर वेटिंग फॉर. मैं अभी अपनी आँखें बंद करूँगा. आई हैव मैनी एक्टिविटीज़, पापा क्या हेल्प कर सकते हो मुझे. पहले मेरे पास ब्लैक क्लोथ है, प्लेट है, और ऐसा नहीं है कि मैं अपना एक्टिविटी लाया हो, मैं अपना बेल्ट लाया. आपको जो बांधना है बांध सकते हो. फिर जब मैं ब्लाइंड फोल्ड हो जाता हूँ तो कोई भी स्टेज पे आ सकता है, कोई भी आपको जो भी कुछ रखना है, देना है, दे सकते हो. ओके यहाँ पे मैं एक ये इनपुट एक रिजॉइंडर जरूर देना चाहूँगा कि ये कोई जादूगर का कोई खेल नहीं है. देर इज़ अ टेक्नोलॉजी बिहाइंड, देर इज़ अ साइंस बिहाइंड, और इसी वजह से विजन टेलीविजन वर्ल्ड इस बारे में बहुत दिनों से काम भी कर रहा है कि ब्रेल और ब्लाइंड पीपल और इससे जुड़े लोगों को हम कैसे सपोर्ट कर पाए, क्योंकि दिव्यांग को सपोर्ट करना बहुत बड़ा काम भारत सरकार ने भी लिया है. मैं सोशल जस्टिस और एम्पावर्मेंट मिनिस्ट्री को भी कवर करता हूँ, दिव्यांग जन उसी में आते हैं. जीत, जो आप काम कर रहे हैं, जो आप समाज के लिए काम कर रहे हैं, जो इस कम्युनिटी को के उद्धार के लिए काम कर रहे हैं, वो इम्पॉर्टेंट है. बिकॉज इंट्रोडक्शन कुड बी एनी थिंग, हम बहुत कुछ अचीव कर लेते हैं, लेकिन ग्राउंड में ये है जो तुमने काम किया इतने सालों से. जो लोगों, मुझे याद है वो दिन जब हम लोग ब्लाइंड एसोसिएशन दिल्ली में मिले थे, हम नहीं जानते थे आप कौन हैं, आप नहीं जानते थे कौन मैं कौन हूँ, और हम जब समझने की, मैं तो टेक्निकली समझना चाह रहा था, साइंटिफिकली समझना चाह रहा था, एंड आई कैन वाउच फॉर यू व्हाट यू हैव अचीव. अब ये इसलिए ये एक सरल भाषा में ये बताने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे, ये मैं बता दूँ इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि लॉन्गर पिक्चर में हमारे तीनों डिफेंस एक्सपर्ट हैं, इनके लिए वो इम्पॉर्टेंट है, वो टेक्नोलॉजी और वो नॉलेज गेन बहुत ज़्यादा होता है हमारे डिफेंस में. हाउ टू मोटिवेट पीपल, हाउ टू गेट द, हाउ टू अनक्लटर द एनिमी, हाउ टू गेट द डेटा आउट ऑफ द एनिमी, आई थिंक दिस इज़ वन ऑफ द थिंग दैट व्हाट जीत इज़ डूइंग. इससे बहुत सारे सपोर्ट मिलेगा पूरे इकोसिस्टम को. नॉलेज अपना है, दिव्यांग के लिए सपोर्ट इम्पॉर्टेंट है, लेकिन उससे बड़ी बात यह है कि वो जो ये जो टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं, ये जो साइंस पे काम कर रहे हैं, और वो हिंदुस्तान के लिए कर रहे हैं, ये इनको बहुत जल्द, एक मिनट में यदि इनको US सरकार चाहेगी तो एक मिनट में ये जा सकते हैं, लेकिन इन्होंने ये सोचा है कि मैं हिंदुस्तान में काम करूँगा. लाइक फादर लाइक सन, हियर इज़ द फादर हु सेज आई वॉन्ट टू चेंज द कंट्री फर्स्ट देन द वर्ल्ड कैन वेट, एंड ही इज़ नॉट चार्जिंग. He has gone to almost all part of India, but let's see what he is doing. Because ये rejoinder बोलना बहुत ज़रूरी है कि यहाँ कोई जादू नहीं हो रहा है, this is a technology and this is very important what he is doing. क्योंकि ये blind लोगों को एक नया जिंदगी जीने का आयाम दे रहे हैं. एक अंधा को अंधा समझता है, लेकिन अंधा को आँख वाला समझ ले तो पूरी कायनात बदल जाएगी. Exactly. Thank you so much. Without wasting a minute, without wasting a time, I'm just blindfolding me.
What is जीत ये बताएंगे कि पूरा ब्लाइंड होने के बावजूद भी ये परसीव कैसे करते हैं। एक छोटा सा मैं क्यू यहाँ पे देना चाहूँगा, ब्लाइंड पीपल डोंट सी, लेकिन कलर का हम लोग विवग्योर को जानते हैं, कलर के कितने आयाम होते हैं हम वो जानते हैं, हर एक कलर अपना फ्रीक्वेंसी एमिट करता है। विंग कमांडर साहब तो इसका फ्रीक्वेंसी पे इतना आप तो एक्सपर्ट हैं। सो ये कलर ब्लाइंड, कलर को परसीव करके ये अपने डे टू डे लाइफ को जी रहे हैं। ब्लाइंड आदमी जो होता है कलर को परसीव करके अपनी जिंदगी काट रहा है, और शायद उसके ये ही इज ए एक्सपेरिमेंट, ही इज ए डॉक्टर, आई मीन ही इज द वन हु इज टेकिंग दिस टेक्नोलॉजी और टेकिंग दिस नॉलेज फॉरवर्ड। प्लीज जीत। ओके, सो मैं पूरा ब्लाइंड फोल्डेड हूँ, आई विल वॉक अराउंड, आई विल नॉट फॉल डाउन, डोंट वरी, बट इफ हैव एनी कुछ भी ऑब्जेक्ट्स हो तो मुझे सिर्फ एक मिनट ही ज्यादा, कुछ भी आपके पास कार्ड हो, करेंसी हो, फोन हो, निकालो, ताकि सबसे पहले हम तो पहली बार मिले नहीं है, राइट, आपके जेब में जो भी हो आप निकाल सकते हो। यस सर। ओके ओके, सो ये 200 रुपीज की करेंसी है, राइट, करेक्ट, ओके। सो इसमें यूनिक नंबर है जो बहुत डिफिकल्ट है, शायद तो मैं टच करके या कैसे बोल सकता हूँ, बट ये नंबर है वो पॉसिबल नहीं है। प्लीज कंफर्म, द नंबर इज 2120428। करेक्ट करेक्ट, 120428। करेक्ट। आप में से किसी के पास विजिटिंग कार्ड, आई कार्ड, आधार कार्ड, एनीथिंग? What we can do now is Jeet to explain, थोड़ा सा ये टेक्नोलॉजी क्या है, इसके पीछे क्या है उसको एक्सप्लेन कीजिए। आप ब्लाइंड हैं कोई बात नहीं, लेकिन उसको आप एक्सप्लेन कीजिए कि ये कैसे पॉसिबल हो चुका। दिस इज अ वेरी, हो सकता है कि लोग कहेंगे यार पेपर नोट तो अलग अलग साइज का है Jeet। So I have just okay, I have one card with me and it's if I'm not wrong sir, it's Uttar Pradesh driving Uttar Pradesh driving license sir, is it right sir? Not known, sorry. Okay, sir. Yeah, it is not written. And yeah, I will not need more information to you. So what I am asking you, Jeet, ki ye kaise kaam karta hai? Okay. I am just using two minds together. Can I have one activity? Sab apna right hand up karo. Mutti bando. Aage rakho. Aage ghumaiye. Okay. Speed badhaiye. Super. Congratulations. Aap sabhi ka left brain kaam kar raha hai. Obviously, kaam to kar hi raha hai. But अब लेफ्ट हैंड लो, अब आगे नहीं पीछे घुमाना है। स्पीड सुपर, कॉन्ग्रेचुलेशन, सभी का राइट ब्रेन काम कर रहा है। जो लेफ्ट हैंड से एक्टिविटी कर रहे हैं उसको राइट ब्रेन कमांड करता है, लेफ्ट ब्रेन करता है कमांड राइट पार्ट ऑफ बॉडी को। आप दोनों कर पा रहे हो बराबर, एक काम करो, एक साथ में करो, एक को आगे एक को पीछे। सो दिस इज अ ब्रेन एक्सरसाइज जो मैं स्टूडेंट्स को समझाता हूँ ताकि उनका स्टिमुलेशन हो, ब्रेन स्टिमुलेशन। सो वॉट आई डू, आई स्मेल, आई कैन टच एंड विजुअलाइजेशन और इंट्यूशन, चार प्रोसेस में ब्लाइंड फोल्ड एक्टिविटी कर सकता हूँ। प्रिसीजन की बात करो तो सुई में धागा डाल सकता हूँ और शूटिंग भी कर सकता हूँ, जो भी डिटेलिंग्स वाला वर्क है वो कर सकता हूँ। जैसे अभी एक करेंसी दिया था वो तो मेरे लिए अननोन था। सो दिस इज अ बेसिकली मिड ब्रेन एक्टिवेशन। हमारे पास दो ब्रेन है जो भी मैंने एक्सप्लेन किया, जिसको एक्चुअल में बोलते हैं लेफ्ट ब्रेन के बदले लेफ्ट हेमिस्फीयर होता है। लेफ्ट हेमिस्फीयर और राइट हेमिस्फीयर के बीच में थीन लेयर होता है जिसको बोलते हैं मिडिल ब्रेन। इफ इट इज एक्टिवेटेड एनी वन कैन परफॉर्म। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि ये कोई मैं आई एम गॉड गिफ्टेड, नो, एनी वन कैन लर्न दिस, इट्स मैटर ऑफ प्रैक्टिस। बिकॉज जब से मैं सीखा हूँ तब से लेकर टिल टूडे आई हैव नेवर स्किप्ड अ सिंगल डे ऑफ प्रैक्टिस। दैट वॉज माई डेडिकेशन टूवर्ड्स माई वर्क। सो तब जाकर वर्ल्ड रिकॉर्ड्स बन रहे एंड एनी वन कैन अचीव एंड कैन परफॉर्म दिस एक्टिविटी। मिड ब्रेन एक्टिविटी के बारे में थोड़ा बताएं, क्योंकि देयर इज अ साइंस बिहाइंड इट, बिकॉज
That elaboration will be very important. Yeah, perfect. So there are two glands that are connected. That is pineal gland and pituitary gland. That commands all the sensories. And हमारे पास पांच senses है. Teens, tongue, ear, eyes, nose and skin. सभी senses interconnected है. और उसको command करता है दो gland. That is pineal gland and pituitary gland. उसके ऊपर होता है hypothalamus or cortex. So it is everything is just brain. अभी एक discussion हो रहा था disease के बारे में. So it is proven that more than almost 90% diseases are psychosomatic. सिर्फ mind से है. So what I say, anything and everything can be achieved by a controlled mind. Either we can win by strength or controlling over others' mind. So that is what I mean. Okay? Sir, anything to add to it? So much to add to it. हम तो सुनना चाहते हैं. आप ये बताइए कि भारत आपके टेक्नोलॉजी आपके जो आप काम कर रहे हैं वो हमारे डिफेंस में कैसे काम आएगा? क्या हम पाकिस्तान तक के जनरल को समझ पाएंगे या पाकिस्तान तक के हम चीज़ों को देख पाएंगे विदाउट हैविंग द टेक्नोलॉजी? सो दैट्स इंट्यूशन पावर दैट दैट एनीवन कैन गेन इट एंड देर आर मैनी पीपल्स आउट देर हु डज द सेम एंड एनीवन कैन इवन फॉर एग्जाम्पल इफ आई फोकस ऑन दैट एरिया इट माइट बी पॉसिबल इन जस्ट इन फ्यू ईयर्स इट इज पॉसिबल. AI और क्वांटम तो हमने सुना था, ये कौन सा टेक्नोलॉजी है ये थोड़ा बताएं इसके बारे में. बिकॉज व्हाई वी आर टॉकिंग अ वेरी सीरियस थिंग हियर, बिकॉज गेटिंग अ नॉलेज ऑफ द एनिमी इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट इन द वॉर ऑफ डिफेंस और फॉर एनी. यू आर ऑल्सो वर्किंग विद मेडिकल. मेडिकल में भी बहुत सारे ऐसे बीमारियां हैं जिसपे आप बता पाते हैं कि इनको कौन सी बीमारी है और कोई एक्सरे नहीं, कोई टेस्ट नहीं, कोई MRI नहीं. तो इसका क्या, ये क्या कैसे होता है? बिकॉज वी आर मोर इंटरेस्टेड नॉट इन द मिराकल पार्ट, वी आर मोर इंटरेस्टेड इन द वेयर द वेयर टू पिन पॉइंट. ये आपने बता दिया कि बॉडी से कैसे उसका रिस्पांस होता है, बट अब ये बताइए कि ये टेक्नोलॉजी वाइज कैसे. जैसे मैंने कहा कि ब्लाइंड पर्सन परसीव्स एनीथिंग विद द स्मेल ऑफ द कलर. यस, प्लीज नाउ टेल अस अबाउट कि कैसे हम नॉलेज मेडिकल में या हमारे काउंटर इंसर्जेंसी में. सर ने सर जेटली सर ने ये भी बोला कि अब इतना एडवांस होता जा रहा है AI और क्वांटम से तो हमारा वॉरफेयर भी बदलेगा. उसमें ये वाला आयाम क्या जोड़ सकते हैं? सो बेसिकली क्वांटम एंड AI एवरीथिंग इज मेड बाय ह्यूमन माइंड एंड ह्यूमन ब्रेन. सो इफ वी फोकस आवर माइंड और आवर ब्रेन टूवर्ड्स दैट गोल एंड इट माइट बी सरप्राइज एज ऑफ नाउ but maybe in few years people will achieve the things that we can sense or even ye nahi bol raha hai naya cheez hai. It's everything jo hamara culture ka part hai. Shayad apne Sanjay Drishti dekha pata hoga jo bete bete Kurukshetra mein bol rahe the ki idhar kya ho raha hai. So it's I'm not the new one, I'm a good user of it, I have not generated it. So jaise sir ne question pucha ki is it possible to check the activities beyond the borders, it's not possible right now, but it could be possible in just upcoming years because it is also known as astral traveling. So for example, if a person is for example you are traveling to Delhi tomorrow, right? Still if I'm not, we are not connected on a video call, still a person, or it could be me also, I can sense your activity, what are your wearings right now and what you are where are you around and who are the people around you. So that is the possibilities that could how, be helping. How is that different from Reiki? How is that different from Tantric? How is that different from jo black magic hum kehte hain? How are you different from them? Okay, I'm so not doubting you, no, please, but please. It is a very pertinent question. Yes, so basically what I connect, being an engineer, I connect everything with logic or science behind it. For example, before 10 years I was introduced to this course, but I was not ready to do the course because I didn't knew this science. So once I understood what is midbrain, how does the brain works, then I came to know. And I'm not commenting on any activities whether it is right or wrong, but tantric vidya or maybe something is maybe differ, it totally differs from this point of view because astral travel is totally part of meditation and that is maybe due to mantras. So it's a thin border between mantras and meditation, that what I consider.
Thank you. Let's give a big round of applause to the work Thank that you. She is doing. I think this is यदि क्वांटम साइंस नया है, एआई नया है, तो ये जो काम कर रहे हैं समाज से जुड़े हुए हैं, इन्होंने बहुत सरल भाषा में कहा कि भाई हमने एग्जाम ये एक एग्जाम्पल सेट किया, हमने पढ़ाई की, हमने अपने ब्रेन एक्टिवेशन पे काम किया, लेकिन उससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये है कि इनकी टैलेंट को हम कैसे यूटिलाइज कर सकते हैं इन डिफरेंट एस्पेक्ट्स वेयर द साइंटिस्ट एंड द इंजीनियर एंड द डॉक्टर्स एंड कैन यूटिलाइज दिस हिज ट्रेनिंग और हिज नॉलेज. We also need that in policing, we also need that in defense, we also need that in counterinsurgency, and we also need that against the enemy access over, or what you call getting over the enemy strategies. I think we need to work on it, we need to experiment it, but ye jadoo nahi hai. Bahut shukriya Jeet, aapko bahut shubhkamnaen aapke sunahre bhavishya ki. Bharat ka bhavishya aap jaise naujawanon ke kandhon par hai, और जिस प्रकार से आप काम कर रहे हैं हम सब की बहुत शुभकामनाएं. मैं अनुरोध करूंगा प्रणव प्रखर जी से, कृपया जीत त्रिवेदी जी को का सम्मान करें, उन्हें प्रतीक चिन्ह दें, और उसके पश्चात जनरल्स का भी सम्मान करें. आप हमारे मंच पर विराजमान हैं, जीत नौजवान का सम्मान करते हुए एडिटर इन चीफ टीवी वर्ल्ड के, विजन टीवी वर्ल्ड के श्री प्रणव प्रखर, बहुत बहुत शुक्रिया प्रणव प्रखर, आपको बहुत बहुत धन्यवाद. जनरल साहब का सम्मान, तीनों दो जन ऐसे सुपुत्र को जन्म देने वाले, जीत को जन्म देने वाले विपुल त्रिवेदी जी भी हमारे बीच हैं. जब पुत्र का सम्मान हो तो पिता का सम्मान होना लाजमी. प्रणव प्रखर जी के साथ जनरल सजीव सम्मान कर रहे हैं विपुल त्रिवेदी जी का. आपको बहुत बधाई, आपने एक नौजवान, बहुत ही होनहार नौजवान देश को दिया. और अब मैं अनुरोध करूंगा प्रणव जी से एक बार पुनः, कृपया विंग कमांडर प्रफुल्ल बख्शी जी का सम्मान करें, मेजर जनरल सजीव जेतली साहब का सम्मान करें, और मेजर जनरल एस के सिंह साहब का सम्मान करें. सबसे पहले सम्मान हो रहा है विंग कमांडर प्रफुल्ल बख्शी जी का. बहुत धन्यवाद. और इसके पश्चात सम्मान करेंगे मेजर जनरल सजीव जेतली का. जाबाज भारतीय थल सेना के सेवानिवृत्त मेजर जनरल सजीव जेतली, लास्ट बट नॉट द लीस्ट प्रणव जी से एक बार पुनः अनुरोध करूंगा मेजर जनरल एस के सिंह साहब का सम्मान करें. बहुत ही विनम्र मृदुभाषी विद्वान मेजर जनरल एस के सिंह, बहुत बहुत शुक्रिया. आप सभी महानुभावों का शुक्रिया.